बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा, कौन से इलाकों में मज़ीद बारिश का इम्कान है, बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। मैं मौसम डॉक्टर हनीफ की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मौसम ठंडा और खुश्क रहने की तवक्को है। ताहम कश्मीर, गिलगित-बल्तिस्तान, शुमाली खैबर पख्तूनख्वा और शुमाल मगरबी बलूचिस्तान में बाज़ मकामात पर बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है, जिसकी वजह से सर्दी की शिद्दत में इजाफा होगा। जबकि इस दौरान तफसीलात के मुताबिक आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान पंजाब के बेशतर इलाकों लाहौर, शेखुपुरा, कसूर, ओकाड़ा, साहिवाल, नारवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, गुजरात, रहीम खान, मंडी बहाउद्दीन, अटक, चकवाल, झेलम, मियांवाली, भावलनगर, भावलपुर, पाकपतन, खानेवाल, वाड़ी, फैसलाबाद, टोबा टेकसिंग, झंग और गुरुग्राम में दरमियानी से शदीद किस्म की धुंध छाई रहने का इम्कान है, जबकि मरी, गिलियात और खितो पटवार के चंद एक इलाकों में बारिश हो सकती है। इस दौरान पंजाब के ज़्यादातर इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा, जबकि बलूचिस्तान के बेशतर इलाकों में मतला अबर आलूद रहने और कोयटा, ज़ियारत, चमन, पेशीन, किला सैफुल्लाह, किला अब्दुल्ला, नौशकी, बारखान, खुशदार, हरनाई, मूसाखेल, खारान, गवादर में तेज़ हवाएं चलने और गरज चमक के साथ बारिश के इम्कानात नज़र आ रहे हैं। ताहम इस दौरान खैबर पख्तूनख्वा के ज़्यादातर इलाकों में मतला अबर आलूद रहेगा। दीर, चित्राल, सवात, कोहिस्तान, मानसरा, एबटाबाद, करम, वज़ीरिस्तान, पेशावर, चारसदा, नौशेरा, सवाबी में गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। इस दौरान सिंध के बेशतर इलाकों में मौसम शदीद सर्द रहने और सुबह और रात के औकात में धुंध पड़ने का इम्कान है।